अगर आप लोग मोटरसाइकिल पर सफ़र करना पसंद करते हैं और कुदरती जो नज़ारे हैं उनसे आप महजूज़ होना चाहते हैं तो ये व्लॉग आपके लिए है। फतेहजंग से लेकर गांव तक कोट फ़तेह खान के रास्ता हमने इस्तेमाल किया। इंतहाई खूबसूरत रास्ता है और कुदरती नज़ारों से माला माल। तो आ जाएं मेरे साथ सफ़र करें। मैं आजकल ट्रैवल व्लॉग्स डाल रही हूँ अपने चैनल पे, मेरे साथ जुड़ जाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप सफ़र के शौकीन हैं। और भी बहुत सी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलेंगी।